morning, dear students. How are you? I hope you are fine. In this lesson, we are going to learn about doing words. This is your English grammar lecture. Let's start. Doing words means kriyatmak shabd. Doing words, action words, verb. तीनों की मीनिंग सेम होती है. क्या होता है क्रियात्मक शब्द. आपने प्रीवियस क्लास में स्टडी की होगी रीडिंग राइटिंग लर्निंग ब्रशिंग स्लीपिंग प्लेइंग ड्रिंकिंग जंपिंग वॉशिंग सिटिंग ईटिंग रनिंग. ये जो है आपने एक्शन वर्ड में मैम ने आप लोग विद एक्शन बताया होगा कि रीडिंग राइटिंग लर्निंग. तो इट मीन्स जो शब्द काम बताते हैं जो क्रिया शब्द होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं डूइंग वर्ड्स बोलते हैं. एक्शन वर्ड आप लोग एक्शन करके वर्ड्स करते थे ना ये रीडिंग राइटिंग. तो इसको बोलते हैं क्रियात्मक शब्द या डूइंग वर्ड. ओके लेट स्टार्ट रीड दिस आर ई ए डी रीड. रीड मीन्स क्या होता है पढ़ना. आई एन जी रीडिंग इसको बोलते हैं एक्शन वर्ड. सब में एक्शन वर्ड आई एन जी लगा है मीन्स ये एक्शन वर्ड है. डूइंग वर्ड्स मीन्स क्रियात्मक शब्द या काम करने वाले शब्द. आप डेली जो है क्या करते रहे बुक को पढ़ते हैं रीडिंग करते हैं रीडिंग राइटिंग लिखने लिखते हैं आप लोग डब्ल्यू आर आई टी आई एन जी राइटिंग एल ई ए आर एन लर्न आई एन जी लर्निंग. लर्निंग मीन्स पढ़ना या सीखना. लर्निंग मीन्स होता है याद करना या सीखना किसी चीज को. पढ़ने को क्या बोलते हैं रीडिंग लिखने को राइटिंग. बी आर यू एस एच ब्रश आई एन जी ब्रशिंग. आप टीथ को ब्रश करते हैं ना. सी एस एल डबल ई पी स्लीप आई एन जी स्लीपिंग. स्लीपिंग मीन्स सोना. पी एल ए वाई प्ले आई एन जी प्लेइंग. प्लेइंग मीन्स खेलना. R I N K I N G drinking. Drinking means peena. J U M P I N G jumping. Jumping means kudna. W A S H I N G washing. Washing means dhona. S I T T I N G sitting. Sitting means baithna. E A T I N G eating. Eating means khana. R U double N I N G running. Running means daudna. What is doing words? Doing words kya hote hain? These words are doing words. They tell us what persons, animals and things do. Means aise shabd jo chahe koi vyakti ho, janwar ho ya koi vastu ho. Means wo kya kar raha hai, jo kaam kar rahe hote hain. उसी को डूइंग वर्ड्स बोलते हैं या एक्शन वर्ड्स बोलते हैं या वर्ब बोलते हैं. आपकी कॉपी आपका जो सिलेबस है उसमें बस डूइंग वर्ड्स है. चैप्टर नेम डूइंग वर्ड्स बट एक्शन वर्ड्स वर्ब को भी डूइंग वर्ड्स बोलते हैं. दैट्स क्लियर. ओके लेट स्टार्ट दिस बुक. लेट्स गेट स्टार्टेड रीड द टाइम अलाउड एंड डू द एक्शंस. Hop a little, jump a little, one, two, three. Run a little, skip a little, tap on knee. What are the action you just did? Write them. Hop a little, jump a little. Hop means क्या होता है कूदना. Jump means भी कूदना. One, two, three. Run, skip, tap. These are words of action words. ये कैसे words हैं action word. These words are action words या doing words means कोई ना कोई action हो रहा है. Write it everyone. These words are doing words. They tell us what persons, animals and things do. It means ये सारे words कैसे होते हैं doing words. काम वाले शब्द किसी व्यक्ति वस्तु वस्तु या जानवर जो काम कर रहा है जो बताते हैं कि वो कौन सा वर्क कर रहे हैं उसी को डूइंग वर्ड्स बोलते हैं. ओके लेट्स स्टार्ट सॉल्व दिस एक्सरसाइज.
Write the doing words in the box under the correct pictures. Read, brush, walk, drink, eat, play, sleep, talk, run. What is he doing? ये क्या कर रहा है? Drink. What? Drink. What is he doing? Play. Read. Drink, play, read. Walk. देखिए walk means क्या होता है? उठना. Walk. Talk. Both student is talk. Both student are talk. दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं? बात कर रहे हैं. Talk. Brush. Brush. Teeth. Brush. Run. Sleep. Eat. It means आपको with picture को देखते हुए इसके action word write करना है. Eat. Sleep. Run. Brush. Talk. Walk. Walk. Talk. Brush. Run. Sleep. Eat. Circle the doing words in this poem. Raise your hands above your head. Clap them 1, 2, 3. Rest them now upon your hips. Slowly bend your knees. Up again and stand up tall. Put your right foot out. Foot out. Put your right foot out. Snag your fingers, nod your head and jump about. Action word. Raise, clap, rest, bend, stand, nod, jump. These are action words. Look at the pictures. Write the correct doing words to complete the sentences. The dog barks at strangers. कुत्ते जो होते हैं वो अजनबी को, strangers means अजनबी को देख के भौंकते हैं. The peacock dances in the rain. देखिए barks, dances, bakes, roars, ये सब क्या है? Doing words है. A baker bakes bread. A lion roars loudly. Roars means होता है दहाड़ना. सिर कैसे? एक सिर बहुत तेज दहाड़ता है. अ काउ च्यूस इट्स फूड स्लोली. काउ जो है बहुत स्लो मोशन में चबाते हुए अपना भोजन करती है. माय मदर बॉयल्स द मिल्क इन द मॉर्निंग. हीना राइड्स अ बाइसाइकिल. बार्क्स डांसेस बेक्स रोर्स च्यूस बॉयल्स राइड्स. दीज आर एक्शन वर्ड्स और डूइंग वर्ड्स. We add S or ES to add doing words when we want to talk about one person, animals or thing. जब किसी words में S या ES आता है जो doing words होता है तो वो एक person, एक व्यक्ति के बारे में बताता है. Look at this. जैसे कि यहाँ पे एक dog है, peacock. A baker means अभी A means क्या होता है? One. A baker means एक baker जो bakery वाले होते हैं. A lion means एस या ईएस डिनोट करता है जब कोई वन पर्सन वन एनिमल होता है. डेट्स क्लियर. वन देन मोर. वन वन देन मोर. एक या एक से ज़्यादा. आई प्ले फुटबॉल. सम एंड आई प्ले फुटबॉल. अब आई और जब एक से ज़्यादा की बात होती है तो प्यूरल में आ जाता है. आई को प्यूरल में रखा जाता है. तो यहाँ पे दे एस या ईएस नहीं लगा हुआ है. राजीव प्लेस फुटबॉल. राजीव एंड सना प्ले फुटबॉल. था देखिए यहाँ पर एस लगा क्योंकि सिंगल था, यहाँ पर डबल हो गया तो एस हट गया. पाम डांसेस वेल. पाम एंड थॉमस डांस वेल. व्हेन वी यूज आई वी यू एंड दे वी डू नॉट ऐड एस और ईएस टू द डूइंग वर्ड्स. अब आई वी यू दे के साथ कोई एक्शन वर्ड्स होते हैं उसमें एस या ईएस नहीं लगाया जाता है. द किंग लिव्स इन अ प्लेस. जो राजा था वो पैलेस में रहता था, महल में. द किंग लिव्स इन अ पैलेस.
द किंग एंड क्वीन रूल द किंगडम टुगेदर. अब यहाँ पे दो की बात हो रही है तो यहाँ पे एस सी आई एस नहीं लगा है. द हॉलीडेज स्टार्ट नेक्स्ट वीक. आई लिव इन मुंबई, माई अंकल लिव्स इन चेन्नई. तनिमा एंड साइमा गो फॉर अ वॉक एवरी डे. द गर्ल वॉशेस क्लॉथ्स इन द मॉर्निंग. माई मदर प्लेस द पियानो, सॉरी माई ब्रदर प्लेस द पियानो. लीना वॉच कार्टून्स ऑन संडे. लीना वॉचेस कार्टून्स ऑन संडे. देखिए यहाँ पे सिंगल है वहाँ पे एस लगा हुआ है, और जहाँ पे डबल है वन देन मोर है वहाँ पे एस नहीं लगा हुआ है डूइंग वर्ड्स में. लीव्स रूल, देखिए यहाँ पे दो की बात हो रही थी तो यहाँ नहीं लगा, यहाँ पे भी एक से हॉलीडेज लिखा है, मीन्स बहुत सारी छुट्टियों की बात हो रही है तो यहाँ पे स्टार्ट सिंगल है. आई प्यूरल होता है, और यहाँ माई अंकल मीन्स सिंगल है ये, तो यहाँ पे एस लगा हुआ है. तो आपको एस या ई एस पे ही केयर करना है. जो भी डाउट्स या कन्फ्यूजन होगी आप तो डाउट सेशन में कम्प्लीट पूछ सकते हैं. ओके, और ये सारी एक्सरसाइजेस जो मैंने बोर्ड पे करा है सब आपको अपनी कॉपी में मेंशन करना है. ओके, थैंक यू एवरीवन.